अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सारे खैरियत से होंगे और अपना अपना शौक कोशिश पूरा कर रहे होंगे। अच्छा, ये माशाल्लाह देखिए RIR ब्रीड, और जो जो RIR ब्रीड के शौकीन हजरात हैं, जो कि RIR का कारोबार करना चाहते हैं या RIR ब्रीड को पसंद करते हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, बहुत इन्फॉर्मेटिव काफ़ी चीज़ें होती हैं जिन लोगों को नहीं पता होती उनके लिए। और जो जो जिस इस ब्रीड के बारे में बताया उसको भी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरी देखा करें। और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती है और काफ़ी चीज़ें पता चल जाती हैं ब्रीड के रिलेटेड, ब्रीड कैसी है, ठीक है, मतलब सर्वाइवल इसका किस तरह है, ठीक है, एग की प्रोडक्शन क्या, मीट प्रोडक्शन, वो सारा कुछ आपको इससे पता चल जाता है। ठीक है, कोशिश होती है हर बंदे को अच्छी तरह गाइड किया जाए ताकि उसका जो आगे जिस तरह वो बिज़नेस करना चाहता है, स्मॉल लेवल पे या लार्ज लेवल पे जिस तरह वो बिज़नेस करना चाहता है वो कर सकते हैं। कोशिश अपनी तरफ से ये होती है कि हर बंदे को अच्छी तरह गाइड किया जाए ताकि जब वो भी शुरू करे, कोई भी बिज़नेस शुरू करे, ठीक है, इसका कोई भी स्टेप स्टार्ट करे तो वो इसमें लॉस ना हो उस बंदे को। ठीक है, कोशिश मेरी यही होती है। तो आप भी कोशिश किया करें, पूरी वीडियो देखा करें। ठीक है, काफ़ी चीज़ें जिसको नहीं पता होती वो भी काफ़ी चीज़ें पता चल जाती हैं। ठीक है, तो अभी जो मुर्गी का माशाल्लाह वेट है, फीमेल जो है उसका वेट माशाल्लाह 2 kg, ऑलमोस्ट 2 kg होना चाहिए, 2 kg है। ठीक है, तो जो होती है मैक्सिमम जो जितनी मुर्गियाँ होती हैं वो उसका इतना ही साइज़ होता है, जबकि RIR का अभी ये मिनिमम साइज़ है। तो इसका मैक्सिमम साइज़ तकरीबन साल डेढ़ की मुर्गी हो जाती है, तो इसका मैक्सिमम जो साइज़ निकलता है वो ऑलमोस्ट निकलता है जी 2.2 2.3 kg, इतना साइज़ होता है इसका। और जो इसका मेल होता है, ठीक है, उसका ऑलमोस्ट 3 to 4 kg तक भी वेट जाता है। अभी ये मेल जो है वे 2.5 to 3 kg के माशाल्लाह मेल हैं। ठीक है, फुल ब्रीडर हैं। ठीक है, माशाल्लाह चेक करें इन्हें। तो बाकी इसकी एग की प्रोडक्शन जो है वो माशाल्लाह बहुत अच्छी एग की प्रोडक्शन होती है। RIR वाइट ब्रीड है, वाइट ब्रीड है। अगर इसको एग की प्रोडक्शन देखें तो 90%, 80 to 90% माशाल्लाह इसकी एग की प्रोडक्शन आ जाती है। और जो दूसरी बात है मीट अगर देखें इसका, ठीक है, कुछ लोग गोश्त के लिहाज से पसंद करते हैं। अगर इसका गोश्त के लिहाज से देखें इसको, तो गोश्त के लिहाज से बहुत बहुत अच्छी ब्रीड है। जिस ऐसी ब्रीड है कि आप अगर देसी खाते, जो प्योर देसी खाते हैं ना, वो अगर खाएँ तो उन्हें पता चलेगा कि देसी क्या चीज़ होती है। तो ऐसी ब्रीड है ये कि मीट के लिहाज से भी बहुत अच्छी है। ठीक है, उसके बाद सर्वाइवल जो इसका है, सर्वाइवल भी इसका इस तरह है कि सर्दियों में माशाल्लाह अच्छा मेंटेन कर जाती है अपने आप को। कोई भी बीमारी आ जाए, ठीक है, उसको भी अच्छी तरह सर्वाइव कर जाती है। तो बहुत कम रेशो होती है कि डेथ की रेशो इसकी बहुत कम होती है। सर्वाइवल इसका बहुत अच्छा सर्वाइवल है। तो मैं प्रेफर तो यही करता हूँ हर एक बंदे को कि यही ब्रीड लाए, ठीक है, और ये इसी ब्रीड का काम करे। मैं बहुत ज़्यादा अभी भी बहुत सारे लोगों ने मुझसे लिए, ठीक है, बाकी और जिस भाई को भी एक्स चाहिए हो, फर्टाइल एक्स, ठीक है, वो कॉन्टैक्ट जल्दी जल्दी कॉन्टैक्ट करे। ठीक है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व होता है। कोशिश मेरी ये होती है कि जिसने पहले ऑर्डर बुक किया होता है, ठीक है, उसको मैं पहले दूँ। तो बहुत सारे लोग कह रहे थे हमें दे दो, हमें दे दो, ठीक है, तो फिर कोशिश मेरी यही होती है कि जो पहले ऑर्डर बुक करते हैं, ठीक है, उसको मैं कोशिश जितनी पूरी कोशिश होती है मैं उसको पहले ऑर्डर जो होता है उसको मैं पहले दे देता हूँ। ठीक है, तो अपनी तरफ से पूरी ट्राई करता हूँ कि मैं किसी को खाली हाथ ना भेजूँ। तो जितना डिस्काउंट हो सकता है, जितना डिस्काउंट होता है मैं उतना अपनी तरफ से पूरा कर देता हूँ। ठीक है, कोई डिस्काउंट का इशू नहीं है, क्योंकि मैंने आपको जब फर्स्ट डे से मैंने आपको बोल दिया था कि आप लोगों का मैंने एक स्टार्टअप दिलवाना है, एक स्टार्टअप आपका। ठीक है, तो कोशिश मेरी ये है कि हर एक बंदे को स्टार्टअप दिलवाऊँगा। तो स्टार्टअप इंशाल्लाह लाजमी दिलवाऊँगा। ठीक है, अभी मैं चूज़े का तो कोई है इस तरह का नहीं लगवा रहा कि मैं आपको चूज़ा प्रोवाइड कर सकूँ, लेकिन इंशाल्लाह अगर इन फ्यूचर अगर मैंने चूज़ा लगवाया तो मैं इंशाल्लाह आपको लाजमी बताऊँगा और आप लोगों को चूज़ा भी इंशाल्लाह लाजमी प्रोवाइड करूँगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें भाई हज़रात कहते हैं कि हमें चूज़ा चाहिए, लेकिन अभी तक चूज़े का इस तरह कोई नहीं अभी बनाया मैंने। तो अभी अंडा सेल कर रहा हूँ। ठीक है, तो अभी इंशाल्लाह अपना भी हैच अभी तक नहीं लगवाया। जब अपना हैच लगवाया तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को लाजमी बताऊँगा, लाजमी आप लोगों को बताऊँगा जिसने लेना हुआ। अभी एक और आप व्यूअर हज़रात के लिए एक खुशखबरी गुड न्यूज़ है कि मैं नेक्स्ट फ्यू डेज़ में अगर ऐसी वीडियो लगाऊं कि मैं कुछ ना कुछ सेल करूंगा ब्रीडर, प्योर RIR ब्रीडर। तो जिस चीज़ ने लेना होगा कोशिश करिएगा फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। फिर मैं कहता हूँ बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें दे दो, हमें दे दो। मैं इस तरह कुछ सीन नहीं करता। जो पहले ऑर्डर बुक करता है मेरी फुल कोशिश होती है कि मैं उसी बंदे को पहली चीज़ प्रोवाइड करूं। ठीक है, तो आप भी कोशिश करें कि जब अपना ऑर्डर जल्दी से जल्दी कंफर्म करें। ठीक है, तो अभी तक मैं नहीं सेल कर रहा। जब नेक्स्ट वीडियो में लगाऊंगा इंशाल्लाह, जल्दी वीडियो लगाऊंगा नेक्स्ट, तो इंशाल्लाह जब मैं सेल करूंगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो जुड़े रहेंगे मेरे साथ, तो आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहेगी। अगर मैं सेल वाला कुछ हुआ तो वो भी इंशाल्लाह आपको लाजमी पता चलता रहेगा कि मैं कब सेल कर रहा हूँ, कब इस तरह कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह ऐसी
कोई बात नहीं है कि अभी देखें प्योर फार्म में अभी एक और आपको चीज़ मैं हर वीडियो में क्लियर करता हूँ। बहुत सारे लोग कह रहे होते हैं जब वीडियो आप बनाते हैं ठीक है मुर्गी के ऊपर वाइट होता है, मुर्गी तो ये आ रहा है रेड होती है। अच्छा मैं आपको ये क्लियर करता चलूँ, अभी ब्रीड देखें ये माशाल्लाह देखें फुल रेड है ठीक है। ऊपर से इसके फीदर जो हैं जो ब्रीड की क्रॉस होती है, मेल क्रॉस करता है जब ठीक है, उसके ऊपर से जो फीदर होते हैं वो उतर जाते हैं ठीक है। और फीदर उतरते हैं नीचे जो कलर होता है वो लाइट होता है कलर, तो जिसकी वजह से जो ब्रीड होती है वो ऊपर से वाइट हो जाती है, नीचे से सारी रेड होती है। चेक करें माशाल्लाह, ये चेक करें, ये अगर चेक करें इसमें ऊपर से देखें वो फीदर उतर गया उसके, तो ऊपर उतर गया तो नीचे से थोड़ी सी वाइट निकली है, बाकी ऑलमोस्ट। तो ये चीज़ है कि आप ऊपर से देखें, अब इसको देख लें ठीक है। ऊपर से मतलब कि ऊपर से सारे, नीचे से देखें गर्दन देखें इसकी सारी रेड है ठीक है, लेग्स इसकी येलो लेग्स हैं। तो ऊपर से देखें जब फीदर उतरे हुए तो ऊपर से थोड़ी सी वाइट है। एक ये होता है कि ब्रीड पूरी माशाल्लाह आ रही है यार, प्योर ब्रीड है ठीक है, तो उसकी इतनी कोई टेंशन नहीं होती। जब मैंने रखी हुई है मैं अपने जब प्योरिटी सेल कर रहा हूँ ठीक है, मैंने पहले दिन से बोला था मेरे पास जो प्योर है ये आपके सामने। काफ़ी सारे बंदे मेरा फार्म विजिट करके गए, बहुत सारे दोस्त